नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा YouTube चैनल पर। आज दिखाने वाले हैं बाइक की क्रैंक कैसे चेक करें आप खुद ही। तो ये हमारे पास बाइक की क्रैंक है। ये अभी रिपेयरिंग होनी है, तो अब मैं पूरी क्रैंक के बारे में बताऊं आपको। ये क्रैंक है, ये क्रैंक खराब है तो आप कैसे खुद चेक करें। ये देखिए, ये चाल होती है, ये कनेक्टिव रोड आती है, ये कनेक्टिव रोड आती है और ये दोनों बेरिंग नए डलते हैं और ये कनेक्टिव रोड नहीं डाली जाती है। बाकी क्रैंक सेम रहे, बाकी कुछ चेंज नहीं करता है। तो इसमें ये चाल देखिए आप, ये चाल इसमें, इसकी वजह से ये क्रैंक आवाज करने लग जाती है। और किसी क्रैंक में और भी ज्यादा चाल होती है, कोई जाम हो जाती है, तो हमारे पास एक दूसरी और क्रैंक है। ये देखिए, ये क्रैंक, ये जाम है, ये बहुत हार्ड है, ये घूम नहीं रही। ये बिना ऑयल बाइक चलती है ना, तब ऐसे हो जाता है गर्म होके। देखिए ये और ये वाली सही है, अपना आप घूम तो जाती है, लेकिन इसमें ये रोलर बेरिंग है, इसमें ये चाल हो जाती है। इसमें कभी कभी क्या है कि बिल्कुल ही ऐसे चाल नहीं होती है, तो हमें ऐसे ये कट आवाज आती है, समझ लेना ये कनेक्टिव रोलर बेरिंग खराब है। बाकी ये बेरिंग तो बहुत कम ही खराब होते हैं। ये वाला ये कनेक्टिव रोड की चाल है ना, ये तो दिख ही रही है, आवाज ही आ रही है। कभी कभी कम चाल की होती है ना, उसको चेक करने के लिए आप कान के पास ऐसे ले जाइए, फिर ऐसे यहाँ पे ऐसे मारिए, टक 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 ऐसी आवाज आएगी, तो समझ लेना ये कनेक्टिव रोड का ये रोलर बेरिंग खराब है। हमारे पास ये रिपेयर हुई क्रैंक हमारे पास है। इसमें देखते हैं क्या चाल है। ये देखिए, ये मैंने रिपेयर करा के मंगाई है। ये कनेक्टिव रोड पर हीरो का मार्को है, इस तरफ है ये अल्फा है, कुछ है क्या पता नहीं। बेरिंग मैंने ये नया डाला हुआ है, NBC के दोनों बेरिंग। ये बेरिंग आता है 6304 नंबर के बेरिंग आते हैं, दोनों सेम ही नंबर के बेरिंग होते हैं। ये देखो, इसमें बिल्कुल ही चाल नहीं है, ऐसे चाल होती है ना, इसमें बिल्कुल ही नहीं है। ये देखो, कोई आवाज भी नहीं है। तो क्रैंक चेक करने का यही तरीका है। क्रैंक ज्यादा कर तो खराब है, आप टाइम पर ऑयल नहीं बदलाते तब, और या लापरवाही से गाड़ी चलाते हैं, तब भी क्रैंक की प्रॉब्लम आ सकती है। मैंने तो टाइम से टाइम ऑयल चेंज बदलवाना चाहिए। ये बेरिंग नहीं है, ये देखो, इसकी कंडीशन देखो ये, और ये तो जाम ही है, ये तो जाम चौक हुई गाड़ी की आई है किसी की। हमारे पास ये रिपेयर हुई अवेलेबल ही रहती है। हम खुद तो नहीं करते हैं, लेकिन करवा के रखते हैं। क्रैंक की एक और समस्या आती है, ये मैग्नेट से लीकेज होने की।
तो अगर आपकी सेल्फ वाली गाड़ी है तो मैग्नेट वाली सील इधर चलेगी, मैं आपको दिखा देता हूँ, इधर चलेगी यहाँ पे। अगर आपके सेल्फ वाली बाइक है तो हीरो की, और बिना सेल्फ नॉन सेल्फ किया तो आपकी सील यहाँ चलेगी, यहाँ पे। यहाँ से कुछ क्रैंक खराब हो जाती है तो यहाँ नहीं तो झारी होनी चाहिए, नहीं जंग होना चाहिए, एकदम फ्रेश होनी चाहिए जहाँ भी सील लगती है वहाँ। अगर सील सेल्फ वाली है तो यहाँ सील इनकी जगह साफ होनी चाहिए, ये दो चीज का ध्यान रखे। और तीसरी, ये चूड़ी सही होनी चाहिए। या कभी कभी चूड़ी खराब होती है, आप क्रैंक रिपेयरिंग करा देते हैं, फिर बाद में आके लगो मैग्नेट वाली है चाकी है वो बराबर कसाई नहीं होती है, तो फिर प्रॉब्लम हो जाती है। दूसरी ये भी चूड़ी है, ये वेट वाली चूड़ी, वे भी सही होनी चाहिए, चेक करके फिर भी डालें। बाकी तो एक ये होल होता है, चौक नहीं होना चाहिए। आप इसको ऐसे मुंह से फूंक लगा के देख सकते हैं, तो सभी तरफ यहाँ पे कोई चौक नहीं है, ये होना जरूरी है। कभी कभी क्या ऑयल जाड़ा पड़ जाता ना, फिर बाद में गाढ़ा होने के बाद में ऑयल में क्या वो ऐसे ऐसे गुब्बारे बन जाते हैं, डली बन जाती है, तो वो अंदर आगे फंस जाती है, ये चौक हो जाती है। उसकी वजह से ऑयल की सप्लाई इस तरफ है ना, यहाँ पे ये रोलर बेरिंग, यहाँ पे ऑयल की सप्लाई नहीं आती है। ये सूखा चलने के बाद में इसकी बेरिंग की घसाई हो जाती है। तो क्रैंक की यही है मेन तो खासियत। बाकी तो ये हमारा रिसर्च सेंटर है। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा वीडियो? अच्छा लगा तो देखते रहिए, फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में।